हाय फ्रेंड्स, जो आप स्पीकर देख रहे हैं ये जेब्रॉनिक्स का ZEB-BT9500RUCF टावर स्पीकर है। आपकी रिक्वेस्ट आ रही थी कि इसकी आउटडोर टेस्ट वीडियो बनाई जाए, तो बाकी फिलहाल मैं आपको इस प्रोडक्ट से रिलेटेड जानकारी दे देता हूँ। फ्रेंड, इसका जो अभी फिलहाल जो MRP चल रहा है वो चल रहा है 19,999 रुपये। बट बेस्ट डील के लिए, बेस्ट प्राइस के लिए मैंने जो इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दिया होगा, नहीं तो जो मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है जो टाइटल पे लिखा होगा आप वहाँ पे भी जाके इसको बाय कर सकते हैं। बाकी जो MRP होता है वो हमेशा अलग होता है और रिटेल प्राइस हमेशा अलग होता है, तो बेस्ट प्राइस के लिए आप डिस्क्रिप्शन का लिंक जरूर देखिएगा। बाकी आपको प्रोडक्ट से रिलेटेड जानकारी देता हूँ। फ्रेंड, जैसे कि आप देख रहे हैं ये काफ़ी पॉपुलर मॉडल है जेब्रॉनिक्स का 9500 टावर स्पीकर, और इसकी टोटल RMS की बात करूँ 50 वाट 50 वाट दोनों को मिला के 100 वाट RMS बनता है। और बाकी जो सबवूफर अगर मैं बात करना चाहूँगा, जैसे आप देख रहे हैं ये 10 इंच का है, 4 इंच का मिड रेंज का स्पीकर है, ये आपका ट्विटर है, इनबिल्ट इसके अंदर एम्पलीफायर है। लुक वाइज सिंपल और सबसे प्यारा है और काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। और वैसे भी जेब्रॉनिक्स का जो 9500 मॉडल नंबर अपने नाम से जाना जाता है, बेस के लिए जाना जाता है और एक अच्छा स्पीकर है। और बाकी अगर मैं इसकी इम्पीडेंस की बात करूँ, इसके मिड रेंज के स्पीकर की, ट्विटर की, सबवूफर की, वो बनती है 4 ओम। अगर मैं इसकी सेपरेशन की बात करूं तो सेपरेशन इसका 45 dB के आसपास बनता है। और बाकी जो आप एक काम करिएगा, जो स्पेसिफिकेशंस होंगे ना, आप चाहो तो वो भी आप पढ़ सकते हो। जो भी हमारी वेबसाइट है tulipsmile.com, वहाँ पे आप प्रोडक्ट पे जाके इसकी स्पेसिफिकेशन भी आप देख सकते हैं। बाकी ये जो टोटल यहाँ पे आप चाहें तो अपनी पेन ड्राइव लगा सकते हैं, मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। ये 32 GB तक सपोर्ट करता है। यहाँ पे इक्वलाइजर का भी फंक्शन है, इनपुट का भी है, स्टैंड बाय स्टार्टिंग में स्टैंड बाय मोड में होता है, आपको क्लिक करना होता है। और बाकी ओवरऑल ये देख रहे हैं आउटडोर ऑडियो टेस्ट वीडियो है, तो छोटा सा हम प्रोडक्ट से रिलेटेड जानकारी देंगे। ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं, बट छोटी सी वीडियो बनाएंगे। और इसमें जो एसेसरीज की बात करूँ तो उसमें 2 वायरलेस माइक आते हैं, एक रिमोट कंट्रोल आता है, और बाकी ओवरऑल जो बेसिक केबल यूज़र मैनुअल वो तो आती ही हैं। तो बाकी आप बताइए, आपके लिए मैं जो वीडियो बना रहा हूँ वो कैसा लगा। इसका जो ब्लूटूथ का जो वर्जन है फ्रेंड मैं बता देता हूँ 5.0 है, और बाकी 3 वे स्पीकर कहते हैं इसे। तो एनीवे अगर आपको बाय करना हो तो tulipsmile.com से बाय कर सकते हैं, TULIP tulip smile SMILE.com। कैश ऑन डिलीवरी की फैसिलिटी मेरे यहाँ पे अवेलेबल है। COD के लिए हम नॉर्मली 10% एडवांस लेते हैं, बाकी जो रिमेनिंग 90% होता है वो डिलीवरी के टाइम पे। इसका जो बेस है ना काफ़ी फ्रेंड पंचिंग है। तो फिलहाल अभी हम इसके लिए हम ट्रैक प्ले करते हैं छोटे छोटे ऑडियो टेस्ट के लिए। आई होप यू विल डेफिनेटली लाइक दिस वीडियो। चलिए मैं अभी छोटे से ट्रैक प्ले करता हूँ। चलिए फ्रेंड, अभी हम ऑडियो टेस्ट स्टार्ट करते हैं और छोटे छोटे से ट्रैक प्ले करेंगे सो दैट आइडिया लग सके। और बाकी हो सके तो आप हेडफोन का यूज़ करिएगा ताकि आपको पता चल सकेगा। बाकी ओवरऑल जो प्रोडक्ट है काफ़ी शानदार है और बेस के मामले में काफ़ी अच्छा जाना जाता है। अगर आपको लेना हो तो मैंने इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ, वहाँ पे बाय कर सकते हो, नहीं तो tulipsmile.com से या फिर टाइटल में जो नंबर दिया वहाँ पे। चलिए छोटे छोटे से ट्रैक प्ले करते हैं। हवा विच दूजे च गिलास ते मैनू नहीं पता सी गिलास च की बट हौली हौली लगन। फ्रेंड, मैंने अभी आपके लिए आउटडोर ऑडियो टेस्ट किया, आपको कैसा लगा अपना कमेंट फीडबैक में जरूर देना। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करिए, और ये जो वीडियो है अपने फ्रेंड सर्कल में आप जरूर शेयर करना। और बाकी ओवरऑल एक थोड़ी बात बताना चाहूँगा, इसमें जो 2 वायरलेस माइक आते हैं ना, अगर आप इसको यूज़ करना चाहते हैं थोड़ा आप डिस्टेंस में रखिएगा, मतलब बिल्कुल मुंह के सामने मत रखिएगा, काफ़ी नीचे रखिएगा, तो ही इसका ढंग से इसकी माइक की आवाज़ आती है। बाकी ओवरऑल बेस लवर के लिए आप ले सकते हैं, काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है जेब्रॉनिक्स की तरफ से। और जेब्रॉनिक्स एक आपको पता है एक ISO सर्टिफाइड कंपनी है, और ये जो प्रोडक्ट आता है 1 साल की मैन्युफैक्चर वारंटी के तहत आता है। अगर टावर में कुछ भी प्रॉब्लम होता है, जो मैन्युफैक्चर की पॉलिसी है उसके अनुसार आपके यहाँ पे ऑनसाइट विजिट होती है। और रहा सवाल जो एसेसरीज, माइक, रिमोट कंट्रोल जो आते हैं, तो उसमें जो वारंटी होती है वो टेस्टिंग वारंटी होती है और ऑफ साइड वारंटी होती है। और इस चीज़ का आप ध्यान रखें, ऑफ साइड का मतलब सर्विस सेंटर जाना पड़ता है इनके अगर कोई माइक में इशू हो, रिमोट कंट्रोल में कोई प्रॉब्लम हो। बट ओवरऑल जो है प्रोडक्ट वैसे शानदार है जेब्रॉनिक्स की तरफ से। बाकी हो सके तो आप टिंकू भाई को मौका जरूर दीजिएगा, टिंकू भाई आपका अपना ही भाई है। और निश्चिंत रहिए, अगर आप tulipsmile.com से लेते हैं, यानी कि शिव इंटरनेशनल से, यानी कि हमसे, तो हम तो हमेशा बिल पे सीरियल नंबर लिखते ही हैं। उसका रीज़न क्या रहता है, कभी कभार ये हो सकता है कि सर्विस सेंटर वाले आपसे ये बोलें जहाँ से आपने सामान परचेज़ किया वहाँ से आप बिल पे सीरियल नंबर आप लिखवा के लाएँ। ऐसी कोई दिक्कत ना हो, पहले से ही आपका भाई आपके बिल पे लिख के देता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ मेरा जो पर्पज़ है वो पूरा हो चुका है, और आपको मैं जो जानकारी दे चुका हूँ वो आपको जरूर अच्छी लगी होगी। बाकी ये देखिए
एयर पास होल है इसका यहाँ पे, बाकी चीज़ अच्छी है। तो एनीवे मेरा पर्पस पूरा हो चुका है, और हो सके तो tulipsmile.com को जरूर मौका देना। कैश ऑन डिलीवरी मेरे पास अवेलेबल होती है, COD के लिए हम 10% एडवांस लेते हैं 90% डिलीवरी के टाइम पे। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, हैव अ नाइस डे, थैंक यू।